उत्तर भारत में फिर एक बार आंधी तूफान और बारिश का कहर। उत्तराखंड में बादल फटने से भारी तबाही। पौड़ी में बादल फटने के बाद मौके पर भेजी गई एसडीआरएफ की टीम। जमीन खिसकने की आशंका। उत्तरकाशी में बादल फटने के बाद पानी के साथ बह गए थे 3 बच्चे। 2 का रेस्क्यू, तीसरे की तलाश जारी। टिहरी के घनसाली में बादल फटने से सिंचाई नहर और पानी की पाइपलाइन को नुकसान। 1 घंटे तक जमकर हुई बरसात। उत्तराखंड के लिए मौसम विभाग की चेतावनी। अगले 36 घंटे के लिए जारी किया गया ऑरेंज अलर्ट। रुद्रप्रयाग में तेज बरसात के बाद मंदाकिनी में आई बाढ़। तेज धार में बह गया झूला पुल। केदारनाथ के रास्ते में गिरी चट्टानें। कई घंटे तक बंद रहा रास्ता। कुछ घंटों की तेज बरसात से देहरादून पानी पानी। पूरे शहर की सड़कों पर सैलाब का मंजर। यूपी के शांति में कई जगह गिरे होर्डिंग्स। कई बाइक सवार घायल। यूपी के महाराजगंज में पहली बरसात में टूट गया तटबंध। 2 करोड़ से कुछ महीने पहले हुई थी मरम्मत। 3 गांवों पर खतरा। उत्तर प्रदेश के बड़े इलाके में आंधी तूफान का कहर। मुजफ्फरनगर में 1 की मौत। मेरठ में तेज तूफान से गिरा मंदिर का छज्जा। नीचे खड़ी बच्ची की मौत। मां बुरी तरह से जख्मी। मुरादाबाद में तूफान की वजह से पंचायत भवन के टेंट उड़े। आंधी बारिश से बचने के लिए अफरा तफरी। बुलंदशहर में तेज आंधी में गिरे 3 मंजिला इमारत में लगे शीशे। कांच लगने से कई लोग घायल। एटा में तूफान का जानलेवा कहर। दीवार गिरने से 2 घायल। पेड़ गिरने से 1 शख्स जख्मी। हरियाणा के करनाल में आंधी की वजह से गिरी अस्पताल की दीवार। दब गई कई गाड़ी। महाराष्ट्र के कई इलाकों में धुआंधार बारिश। पुणे की सड़कों पर भरा पानी। बारिश के बाद अकोट रोड पर फंसी गाड़ियां। गीली मिट्टी में फंस गई थी गाड़ियां। शिरडी में तेज हवाओं के साथ धुआंधार बारिश। भक्तों को गर्मी से मिली राहत। दिल्ली एनसीआर में तूफान और धूल भरी आंधी का कहर। सीमेंट का खंभा गिरने से बाइक सवार की मौत। किसानों के आंदोलन का आज दूसरा दिन। दूध से लेकर फल और सब्जी सप्लाई ठप करने की चेतावनी। 7 राज्यों में जारी है किसानों का आंदोलन। राष्ट्रीय किसान महासंघ के विरोध प्रदर्शन और हड़ताल में 130 संगठन शामिल। यूपी के संबल में भारतीय किसान यूनियन की मांग। दूध का मूल्य पेट्रोल के बराबर किया जाए। उज्जैन में पुलिस सुरक्षा में बिक रही हैं सब्जियां। दोगुने हुए भाव। राजस्थान की बूंदी में 2 रुपए किलो बिक रहा है टमाटर। जानवरों को खिलाने और फेंकने को मजबूर किसान। पंजाब के भटिंडा में सब्जियों की मंडी तक ना पहुंचने से कीमतों में छाल। 20 से 30% तक बढ़ा रेट। पंजाब के संगरूर में किसानों ने 10 जून तक रोकी सब्जियों की सप्लाई। गांव में लोगों को मुफ्त पिला रहे हैं दूध। महाराष्ट्र के किसानों में केंद्र सरकार के खिलाफ जोरदार नाराजगी। पुणे के टोल प्लाजा पर बहाया करीब 40,000 लीटर दूध। महाराष्ट्र के मनमाड़ में भी शहरों को दूध सप्लाई से किसानों का इनकार। सड़क पर बहाए हजारों लीटर दूध। महाराष्ट्र के बुल्ढाना में किसानों की हड़ताल का असर। दूध और सब्जियों की सप्लाई पर असर। जम्मू कश्मीर में सीज फायर के दौरान आतंकियों का कायराना हमला। शुक्रवार को घाटी में 5 जगहों पर ग्रेनेड अटैक। अनंतनाग में सीआरपीएफ पार्टी पर आतंकियों ने फेंके ग्रेनेड। 3 जवान जख्मी। सेना ने इलाके में चलाया सर्च ऑपरेशन। त्राल में भी सीआरपीएफ पार्टी पर ग्रेनेड अटैक। जारी किया गया हाई अलर्ट। जैश ए मोहम्मद ने ली हमले की जिम्मेदारी। जंग बदर के दौरान आत्मघाती हमले का भी अलर्ट। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में सुरक्षा बलों पर पथराव। भीड़ को काबू में करने के लिए जवानों ने दागे आंसू गैस के गोले। पीएम मोदी के सिंगापुर दौरे का आज दूसरा दिन। यूएस डिफेंस सेक्रेटरी जिम मैटिस से मुलाकात। आज नेशनल ऑर्किड गार्डन, चलिया मस्जिद, श्री मरम्मन मंदिर और इंडियन हेरिटेज सेंटर जाएंगे पीएम। चांगी नेवल बेस का करेंगे दौरा। सिंगापुर में प्रधानमंत्री मोदी ने दिया विकास का मंत्र। कहा सहयोग से समृद्ध होगा एशिया। हर चुनौती को मौके में बदलने का भी दिया ज्ञान। एनटीयू में लेडी रोबोट से रूबरू हुए पीएम मोदी। न्यू वर्ल्ड के साइंस का प्रधानमंत्री ने देखा चमत्कार।
बीजेपी के महासंपर्क अभियान के तहत कपिल देव से मिले अमित शाह, 4 साल की कामयाबियां बताकर मांगा समर्थन। महाराष्ट्र की सियासत में बड़ी हलचल, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और शरद पवार की गुपचुप मुलाकात। पुणे के 5 सितारा होटल में हुई मुलाकात, 20 मिनट तक दोनों नेताओं के बीच चर्चा। गडकरी और पवार की मुलाकात के बीच महंगे पेट्रोल डीजल को लेकर एनसीपी का प्रदर्शन, सरकार की निकाली शव यात्रा। मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ में एकता यात्रा पर निकले दिग्विजय सिंह, अपने लिए जिंदाबाद का नारा लगाने पर भड़के। यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव ने खाली किया बंगला, वीआईपी गेस्ट हाउस में बीती रात। गुजरात बोर्ड के संस्कृत के पाठ्य पुस्तक में सामने आई बड़ी गलती, किताब में लिख दिया राम ने किया था सीता का अपहरण। 12वीं की किताब में गलती को लेकर पाठ्य पुस्तक मंडल के अध्यक्ष का बयान, अनुवाद की वजह से गलती, 1 साल तक चलती रही किताब। यूपी के डिप्टी सीएम ने दिया अजीबोगरीब बयान, टेस्ट ट्यूब बेबी से जुड़ा सीता का कनेक्शन। यूपी के अंबेडकर नगर में बीजेपी नेताओं ने दूध से नहलाकर बाबा साहब का किया शुद्धिकरण, मूर्ति को भगवा रंग में लपेटा। आज हरदोई के दौरे पर आ रहे हैं सीएम योगी, तैयारी में प्रशासन ने टॉयलेट में लगवा दिए भगवा टाइल्स। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री उपेंद्र कुशवाहा के गांव में हंगामा, मिड डे मील को लेकर छात्रों का बवाल। छात्रों ने स्कूल में तोड़फोड़ के बाद की आगजनी, प्रिंसिपल को तत्काल प्रभाव से किया निलंबित। आईपीएल में सट्टेबाजी को लेकर घिरे फिल्म अभिनेता अरबाज खान, थाने पुलिस ने पूछताछ के लिए भेजा समन। पुलिस को शक, अरबाज ने आईपीएल में एक बड़े सट्टेबाजी गिरोह में लगाया भारी भरकम पैसा। 4 सट्टेबाजों से पूछताछ में सामने आया अरबाज खान का नाम, अंतर्राष्ट्रीय गिरोह से तार जुड़े होने का शक। आगरा में सलमान खान की आने वाली फिल्म लव रात्रि का विरोध, धार्मिक भावना भड़काने के आरोप में बवाल। हिंदू ही आगे नाम के संगठन में नेता गोविंद पाराशर की धमकी, सलमान खान को मारने या उनके सेट में आग लगाने वाले को 2 लाख का इनाम। सलमान खान अपनी प्रोडक्शन फिल्म लव रात्रि से बहनोई आयुष शर्मा को कर रहे हैं लॉन्च, रिलीज से पहले नाम को लेकर बवाल। कानपुर में श्वेता तिवारी के पूर्व पति राजा चौधरी का हंगामा, पुलिस ने किया गिरफ्तार। शूटिंग के दौरान नशे में राजा चौधरी ने यूनिट के साथ की बदसलूकी, मेडिकल चेकअप के दौरान डॉक्टरों से भी अभद्रता का आरोप। बिहार के राघोपुर में दलित परिवार के 7 लोगों को जिंदा जलाए जाने के मामले में 3 को फांसी, राष्ट्रपति का माफी देने से इनकार। 2006 में भैंस चोरी के आरोप में पति पत्नी और 5 बच्चों को बंद कर लगा दी थी आग, 3 दोषियों को सुप्रीम कोर्ट ने सुनाई थी मौत की सजा। फैसले के दिन ही राघोपुर में एक और गांव में दलितों पर हमला, जमीन विवाद को लेकर मारपीट और आगजनी। दबंगों ने दलित टोले को किया आग के हवाले, कई घर और दुकानें खाक, जान बचाकर भागे लोग। राघोपुर मामले को लेकर सुलगी सियासत, बीजेपी ने आरजेडी पर लगाया दलितों पर हमले का आरोप। मुंबई के सिंधिया हाउस में आग पर काबू, 3री, 4थी और 5वीं मंजिल में भारी नुकसान। बिल्डिंग में आयकर विभाग का दफ्तर, कई अहम केस से जुड़े कागजातों के जल जाने की आशंका। पुणे की फ्लेक्स कंपनी में आग, दमकल की 5 गाड़ियों ने बुझाई आग। मेरठ डीजल के ड्रम और गैस सिलेंडरों में आग से बड़ा हादसा, 2 बच्चों सहित 3 लोगों की मौत। राजस्थान के बूंदी में फोन की बैटरी फटने से हादसा, झुलस गया 11 साल का बच्चा। शिमला में पानी के संकट को लेकर संग्राम, यूथ कांग्रेस ने सीएम के घर का किया घेराव। मध्य प्रदेश के झाबुआ में पानी की जबरदस्त किल्लत, गड्ढे से गंदा पानी निकालकर पीने को मजबूर हैं आदिवासी। जमशेदपुर में वेतन बढ़ोतरी की मांग को लेकर आंगनबाड़ी सेविकाओं का धरना, प्रशासन के दबाव में हटा लिए गए टेंट। नॉर्थ ईस्ट वुमेन फ्रंट की महिला सदस्यों ने गुवाहाटी में निकाला जुलूस, नागरिकता संशोधन विधेयक 2016 हटाने की मांग। महाराष्ट्र के पालघर में बुलेट ट्रेन के सर्वे के लगातार विरोध को निपटाने की कोशिश, अधिकारियों ने लोगों को दी मुआवजे की जानकारी। गाजियाबाद से अगवा किए गए HCL इंजीनियर राजीव कुमार का रेस्क्यू, मुठभेड़ में पकड़े गए बदमाशों से मिला सुराग। यूपी के उन्नाव में अवैध शराब के खिलाफ छापेमारी, ढाबे में चल रहा था अवैध शराब का धंधा। मथुरा में बस को रोककर बदमाशों ने की लूटपाट, सराफा कर्मचारी से 41 लाख के सोने की लूट। नोएडा में ड्यूटी के दौरान करंट लगने से बीमार मनीराम की मौत, परिवार वालों ने बिजली घर के पास किया प्रदर्शन। अमेठी में शौच के लिए निकली नाबालिग से गैंगरेप, 2 आरोपी हिरासत में। हिमाचल के मनाली में जापानी
टूरिस्ट के साथ गैंगरेप, ड्राइवर पर आरोप। हिमाचल के सोलन में सरे बाजार 2 युवकों की पिटाई, महिला से छेड़छाड़ का आरोप। यूपी के फतेहाबाद में रेप पीड़ित को मिली जान से मारने की धमकी, आरोपी गिरफ्तार। अहमदाबाद से बैंकॉक जा रहे हवाई जहाज का टेक ऑफ करते समय टायर फटा, यात्री सुरक्षित। मुरादाबाद में ज्वेलर की दुकान से 2 लाख के गहने चोरी कर गई महिलाएं, सीसीटीवी में कैद तस्वीर। इंग्लैंड दौरे का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं राहुल, 14 गेंद के बाद 11 गेंद पर हाफ सेंचुरी जमाने की हसरत। बीसीसीआई में एक बार फिर सट्टा को लेकर खींचतान शुरू, 22 जून को बुलाई गई स्पेशल जनरल मीटिंग के लिए इजाजत नहीं लेने को लेकर सीओए ने जारी किया नोटिस, सुप्रीम कोर्ट ने विनोद राय की अगुवाई में किया था सीओए का गठन। आईसीसी ने अल जजीरा से स्पॉट फिक्सिंग के स्टिंग ऑपरेशन से जुड़े और सबूत मांगे, कहा जांच आगे बढ़ाने के लिए चाहिए और जानकारी। कॉमनवेल्थ में गोल्ड जीतने वाली वेटलिफ्टर संजीता चानू 2 टेस्ट में फेल, परिवार में मायूसी। कभी हां कभी ना के बीच आखिरकार तय हुई ट्रंप और किम जोंग की बैठक, 12 जून को होगी मुलाकात। पहले से तय जगह यानी सिंगापुर में मिलेंगे अमेरिका और उत्तर कोरिया के राष्ट्राध्यक्ष, दोनों देशों के नेताओं की पहली मुलाकात। सूत्रों के मुताबिक किम जोंग ने ट्रंप के पास भेजी थी एक चिट्ठी, इसके बाद ही मुलाकात के लिए राजी हुए अमेरिकी राष्ट्रपति। अबॉर्शन के अधिकार को लेकर ब्यूनस आयर्स में जुटी हजारों महिलाएं, इस अधिकार को वैध करार देने की मांग। रूसी स्पेस एजेंसी ने नासा के इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को सौंपी कमान, 3 जून को पृथ्वी पर लौटने वाली है टीम। जावा में ज्वालामुखी को लेकर जारी किया गया रेड अलर्ट, 6000 मीटर ऊंचाई तक राख का धुआं। जर्मनी के लुवेनबर्ग चिड़ियाघर में भरा बाढ़ का पानी, अधिकारियों के मुताबिक 2 शेर 2 बाघ अब भी अपने बाड़े में। जर्मनी के फ्रैंकफर्ट चिड़ियाघर में शेरनी के 3 बच्चों को देखते जुटे लोग, बच्चों की उम्र है 6 हफ्ते। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।